है? कौन सा ये है कि वो है? نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد وآل محمد اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله محمد وآل محمد معزز و محتشم سادات کرام اور دور دراز سے قرب و جوار سے آئے ہوئے عاشقان مصطفیٰ محبان اہل بیت اللہ رب العزت کا بے پایا لطف و کرم ہے کہ جس کی توفیق سے ہم آج کے پرفتن دور میں مشکل ترین دور میں تکفیریت کے ماحول میں فرقہ واریت کے دور میں خارجیت اور ناسبیت کے دور میں ہم ذکر محمد اور آل محمد سننے سنانے کے لیے جمع ہوئے اللہ تعالی ہم سب کا آنا جانا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جو بانیان ہیں جنہوں نے آقا علیہ السلام کی اہل بیت اطہار کے ذکر کی یہ پاک محفل اور مجلس سجائی ہے اللہ ان کے گھروں کو سجا دے اللہ کاروبار میں برکت دے رزق میں برکت دے اولاد میں برکت دے محبت اہل بیت میں برکت دے آپ بھی میرے بزرگ جوان بچے جو دور دراز سے قرب و جوار سے چل کے آئے ہیں اللہ سب کی جوڑیاں بھر کے بھیجے نہ کسی سے لڑائی ہے نہ کسی سے جھگڑا ہے ڈیڑھ بجے کا میرا ٹائم تھا تین سے اوپر ہو گئے میں بیٹھا رہا میں چونکہ اتنی دور سے ٹریول کر کے آیا ہوں آپ لوگوں کا مہمان بھی ہوں تو مہمان سمجھ کے ہی میری گزارشات سن لیں اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد نہیں ہے داد کا طالب یہ بندہ آزاد اندازِ بیاں گرچے بہت شوق نہیں شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات میں نے قرآن سنانا ہے مصطفیٰ کا فرمان پہنچانا میری گفتگو سے دائیں بائیں کسی کو کوئی مسئلہ ہو کسی کو کوئی پرابلم ہو تو میرے جانے کے بعد اگر مگر نہ کرے یا میرے جانے کے بعد چوک میں کھڑا ہو کے پروپوگنڈا نہ کرے اللہ نے اگر اس کو علمی جرت سے نوازا ہے تو مجھے ملے میں جو کچھ سناؤں گا اہل سنت کی کتب سے دکھا کے جاؤں گا سنیت بتاؤں گا سنیت پڑھاؤں گا سنیت پہنچاؤں گا سنیت ہی دکھاؤں گا آپ کے سامنے سنی بیٹھا ہے مجھے اپنی سنیت کے لیے کسی مولوی صاحب سے سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے میں حسینی سنی ہوں ناسبی سنی نہیں میں بلا فصل والا سنی ہوں چوتھے نمبر والا نہیں اس لیے میں کسی کو منانے نہیں آیا قرآن پڑھ کے دیکھیں ہر نبی کا یہی اعلان ہے وما علینا الا البلا دنیا کی ایک عبادت ہے محمد اور آل محمد پر درود روزہ رکھا ہے روزے سے ہے تو وہ جو سائم ہے نا جس نے روزہ رکھا ہو روزے سے اس کی وجہ سے یا اللہ قبول کرے گا یا رد کرے گا اب محمد اور آل محمد کے درود میں اللہ نے کسی کو رکھا ہی نہیں کہ جس کی وجہ سے اللہ یا قبول کرے یا رد کر لے اللہ نے کہا درود پڑھنا ہے محمد اور آل محمد پہ تم پڑھو گے اپنا گریبان دیکھ اپنی اوقات دیکھ اپنی حیثیت دیکھ اپنی زبان دیکھ تو پڑھے گا نہیں پڑھ سکتا تو مولا پھر کیا کریں فرمایا درود پڑھنا ہے محمد اور آل محمد پہ جو چنیدہ ہستیاں ہیں جو مصطفیٰ ہیں جو میرے نور سے ہیں ان پر پڑھنا ہے درود تم تو براہ راست ڈائریکٹ پڑھ نہیں سکتے جب پڑھنا ہو تو مجھے کہا کرو میں ان کے سٹیٹس کے مطابق میں ان کے مقام اور مرتبے کے مطابق میں خدا
सिर्फ मैं जो कोई काम नहीं करता, होए होए, मैं पढ़ूंगा, मैं मौला बात अकल के खाने में फिट नहीं हुई। ओए मौलवी साहब, लड़ाई ना कर, झगड़ा ना कर, गोली ना चला, फतवे ना दे, दलील दे। जो खुदा मोहम्मद और आले मोहम्मद के दुरूद को, बराहे रहमत और आले मोहम्मद के दुरूद को बराहे रास्त किसी अरे गहरे किसी नथू खैरे को बराहे रास्त पढ़ने नहीं देता, तो वही खुदा मोहम्मद और आले मोहम्मद के दुरूद में किसी जैद बकर को शामिल कैसे कर लेते। दुरूद है ही, दुरूद है ही मोहम्मद और आले मोहम्मद पे। ये मेरा मौजू नहीं, ये मेरा मौजू नहीं, वरना मैं आपको यह सीना चौड़ा करके कह रहा हूं, कुरान और हदीस की नस से कोई माई का लाल दिखाए कि मोहम्मद और आले मोहम्मद के अलावा किसी और पे दुरूद पढ़ने का हुक्म आया। जो सहाबा इकराम है रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, उस सहाबा को तो हुक्म मिल रहा है पढ़ो। नहीं समझ रहे मेरी बात। जब कुरान कहता है ना या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालो, तो जब कुरान नाजल हो रहा था ईमान वाले कौन थे, मैं और आप? वो यारो हम तो थे ही नहीं, वही थे ना उस वक्त ईमान वाले जिन्होंने सिदक के साथ, अखलास के साथ, खलूस से नियत के साथ हजूर का कलमा पढ़ा, जो मरते दम तक मोहम्मद और आले मोहम्मद के वफादार रहे, वही थे ना। बुखारी पढ़ के देख ले, मुस्लिम पढ़ के देख ले, इब्ने माजा, तिर्मिज़ी, हाकम, कस्तलानी, अस्कलानी, सुयूती, बेहकी, तबरानी, काजी याद, इब्न हजर मक्की, अलामा आलूसी, फखरुद्दीन राजी, काजी सनाउल्लाह पानीपति, मौलाना मदूती, अबू हनीफा, शाफी, मालिक, अहमद बिन हंबल, कोई दुनिया की किताब लेके आओ मेरे सामने। उस सहाबा तो आके पूछ रहे हैं या रसूलल्लाह आर्डर आ गया है कि दुरूद व सलाम पढ़े, कई फर नुसल्ली कैसे पढ़े? तो हजूर मत कूलू अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अच्छा एक नुक्ते में मैं सहाबा और अहले बैत में फर्क बता दूं, सहाबा इकराम का बड़ा बुलंद मकाम है यारो, वो सारे सहाबा जो मरते दम तक मोहम्मद और आले मोहम्मद के वफादार है, कोई छोटा रुतबा है? बोलो, मैं सहाबा की बात कर रहा हूं, तुलाका की नहीं, बड़ा बुलंद मकाम है उनका। फर्क पता क्या है? अगर कोई बंदा जैद बकर नमाज पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर दुरूद ना पढ़े, नमाज पढ़ी हुई भी, और बोलो यार जी कबूल नहीं ना होती। अगर कोई बंदा नमाज पढ़े उसमें सहाबा पे दुरूद पढ़ दे, जब तक अहले बैत पे दुरूद ना पढ़े मौलवी जी नमाज होती नहीं, और सहाबा पे पढ़ दे पड़ी हुई भी रहती नहीं। ओए होए, ओ मैं तनकीस नहीं कर रहा, वल्ला बिल्ला तल्ला वो लानती है जो किसी की गुस्ताखी या तनकीस कर रहा है। आप ऐसा करें ना, पढ़े नमाज और कह दें अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला असहाबे मुहम्मद। वो बोलो यार मैं कोई तनकीस कर रहा हूं, मौलवी साहब ही पढ़े ना, तो पड़ी हुई मुंह पे आएगी कि नहीं? मौलवी होने भी नहीं पता लगेगा। जरा पढ़े सलावात, अच्छा बंदा किसी महफल में जाके ना दुरूद पढ़ो तो कहते हैं सुन्नी, बंदा कहते ना सलावात कहते शिया। ओ कोई इन पढ़े लिखे जाहलों को बताए, ओ ये दुरूद उर्दू का लफ्ज है, सलावात जमा का लफ्ज है। नहीं समझ रहे बात। मैं फिर कभी अगर मौका मिला ना तो लफ्ज सलात पे ही मैं गुफ्तगू करूंगा कि दुरूद अल्लाह कौन सा दुरूद पढ़ता है, अल्लाह भी तो पढ़ता है ना, अल्लाह ने थोड़ा कहना है अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद,
उसने किसी और अल्लाह को तो नहीं ना कहना। तो किसी दिन आपको बताऊंगा कि अल्लाह कौन सा पढ़ता है। आज मेरे माइंड में एक और चीज है अलमिया है, इस कौम का, इस उम्मत का। मैं ट्रेवल करता हूं राउंड दी कलाक, वल्ला बिल्ला तल्ला मैं जेन्युइन बात आपको बताता हूं। कोई अहले बैत का जिक्र कर ले, अहले बैत की अजमत बयान करे, टीवी चैनल से लेके अवामी इज्तमा तक फतवे शुरू हो जाते, बंदा राफजी, बंदा शिया। और नाज में मिंबर ने, हो सकता है मैं पढ़ के जाऊं तो पीछे से चाय मुगोइयां शुरू हो जाए। और नाज में मिंबर कह रहे थे ये खतीब अहले सुन्नत है, वो तो शिया नू राजी कर गया। मैं कराची गया, एक प्रोग्राम था जश्न मलूदे काबा, अहले सुन्नत का प्रोग्राम, वो एक हॉल में उन्होंने इंतजाम किया होता, बहुत बड़ा प्रोग्राम था। मेरी तस्वीर दे के सारे आगे मोमिनीन भी, चूंकि मैं जोड़ने पे काम करता हूं, वो हाल खचा खच भर गया। तो जाहिर है जो मौजू मैंने शुरू किया था जश्न मलूदे काबा था, उसी पे तो खिताब करना था ना। मैंने उस पे खिताब किया, अभी मैं एयरपोर्ट पे ही था, पीछे से कॉल आ गई, अलामा साहब बड़ा मसला खराब हो गया। सारे मौलवी साहब नाराज हो रहे ने, वो कह रहे अलामा साहब ते शिया नू राजी कर गए ने। और मैंने एक जुमला उनको कहा था, आपको सुना देता हूं। मैंने कहा अल्लाह के बंदो, अली अलैहि सलाम के जिक्र से शिया राजी हो रहे हैं, तुम क्यों राजी नहीं होते? कौन सा बदर की लड़ाई में अली की तलवार से तुहाडे वड्डे मरे सन? यारो हसद की, बुग्ज की, अदावत की कोई वजह तो होती है ना, वजह क्या है? तो कोई ठेकेदार ना बने सुन्नियत का। सुन्नी होता ही वो है जिसके दिल में भी हुसैन हो, जिसके होंठों में भी हुसैन हो। कोई अहले बैत का जिक्र करे, कोई अहले बैत की अफजलियत की बात करे, कोई अली अलैहि सलाम की अफजलियत की बात करे, कोई अहले बैत के दुश्मनों को एक्सपोज करे, फतवा आ जाता राफजी, शिया, गुमराह, फिर आखिर पे काफिर। मैं एक बात पूछता हूं, चौक में खड़े होके कहते हैं फलां मसलक, फलां तबका, कोई ठेकेदार अहले बैत का? हम मानते हैं अहले बैत को, हमसे बढ़ के कौन है अहले बैत से मोहब्बत करने वाला? कमाल बात है, वो भी चौक में खड़े होके कहते हैं अहले बैत को मानते हैं, जिनको छठे इमाम का नाम भी नहीं आता। तुझे कहने की तो जरूरत ही नहीं, लोगों को दलायल दे के मनवाने की जरूरत ही नहीं कि मान लो हम भी मानते हैं। और दलायल ये ना दे कि मैं मानता हूं, मैं मानता हूं, तू ना भी कह, तेरे बोलने से पता चलेगा। तू जब बोलेगा पता चलेगा कि अंदर क्या है। हजरत जी, अगर अहले बैत को मानते हो तो फिर उनको क्यों मानते हो जिनको अहले बैत नहीं मानते? अहले बैत को मानना है, अहले बैत के दुश्मनों से तलक तोड़ दे, अहले बैत के दुश्मनों से वास्ता तोड़ ले। ये कैसी दोरंगी है, ये कैसा दोहरा मेयार है, ये कैसी ड्वेलिटी है? दोरंगी छोड़ दे या करंग हो जा, सरासर मोम या संग हो जा, एक कोई पासा रख ले हीरे या खेड़े या रांझा। या अहले बैत के दर के मंगते बन जाओ, या अहले बैत के दुश्मनों के संग हो जाओ। ये नहीं बात चलेगी कि अहले बैत से भी मोहब्बत के दावे और अहले बैत के दुश्मनों के भी तराने। अहले बैत को मानना है तो इमाम अबू हनीफा से सीख। ये जो हनफी स्कूल ऑफ थॉट के बानी है ना, ये मैं बड़ी खास तबलीग कर रहा हूं हाथ जोड़ के, मुझे इस पॉइंट ऑफ व्यू से ना सुनना, ये जो मजलिस की डिमांड होती है ना उसके मुताबिक ना मुझे सुनना। मैं उस पर पूरा नहीं उतरता, मैं तो करता हूं तबलीग। ये ना सोचिएगा कि उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया तो वैसा क्यों नहीं किया, ये ऐसे वैसे को थोड़ी देर के लिए छोड़े, मेरी तबलीग सुने। हनफी स्कूल ऑफ थॉट के जो बानी है उनका नाम है, उनका कहा जाता है सुन्नत, कहते हैं इमाम आजम अबू हनीफा रजी अल्लाह ताला नुमान बिन साबित, यानी जो खुद को सुन्नी कहे ना, इमाम अबू हनीफा को ना माने सुन्नी नहीं रहता, यानी उनके बानी है यार। हनफी स्कूल ऑफ थॉट के देवबंदियों के इमाम, रिजवियों के, बरेलवियों के इमाम, सुन्नियों के इमाम। अच्छा आओ पता करते हैं उनका कीदा क्या है। वो लिखते हैं लौलम सनातान हालाका नुमान, वो कहते हैं दो साल जो मैंने हजूर के शहजादों की नौकरी की है, इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की,
और इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम की, जो इनके लोटे भरे, जो इनके मसल्ले बिछाए, जो इनके सेन में झाड़ू लगाए। 2 साल अगर अबू हनीफा को मुयस्सर ना होते तो अबू हनीफा ही हलाक हो गया होता। उनका उनका जनाजा जेल से निकला है। क्यों? जो वक्त के ताकत वाले तबके थे ना, उमवी हुक्मरान, वो कहते थे तुझे मुफ्ती आजम बना देते, तुझे चीफ जस्टिस बना देते, लेकिन वक्त के इमाम के खिलाफ फतवा दे। आपके सामने सारा कुछ था। ये 1.5 साल से जो कुछ हो रहा है ना, गैर सियासी जुमला कह रहा हूं, हमारे मुल्क में 1.5 साल से जो कुछ हो रहा है, बड़े समझदार हैं, समझ लीजिएगा। आपने जेल में रहना पसंद कर लिया। ये मैं सीना चौड़ा करके कह रहा हूं, किसी के बड़े कब्रों से भी निकल के आ जाएंगे, कोई माई का लाल मेरी कही हुई बात को रद्द नहीं कर सकेगा। इमाम आजम अबू हनीफा सुनियो, उनका जनाजा जेल से निकला है, मरना कबूल कर लिया, अहले बैत की मोहब्बत नहीं छोड़ी। अब मैं पूछता हूं मौलवी साहब से, उनसे कोई पूछता था ना कि आपकी उम्र कितनी है, कम उम्रों का कितनी उम्र है, तो आप फरमाते थे 2 साल। तो पूछने वाला कहता था क्यों मजाक करते हैं, उम्र तो आपकी 80+ है, कहते 2 साल। हाय कुर्बान जाऊं नुमान बिन साबित के जवाब पे, वो कहते उम्र ही उसको समझता हूं जो 2 हजूर के शहजादों की नौकरी में गुजर गए। इसका मतलब है ये अकीदा रख के मौलवी जी बता, इमाम अबू हनीफा वो सुन्नी रहे कि वो भी राफजी हो गए? आप सऊदी अरब जाएं, जाके इमाम शाफी का नाम ले, बड़े बड़े मुफ्ती गर्दन झुका लेंगे। अहले सुन्नत के जो 4 फुकहा माने जाते हैं ना चोटी के, हालांकि 5 है, चलो किसी को 5वें की मानने की तौफीक ना हो, 4 तो सारे ही कहते हैं, वो बोलो यार 4 कहते अबू हनीफा, इमाम शाफी, मालिक और अहमद बिन हम्बल। हालांकि इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम जहां कदम रखते हैं ना, उनके कदमों जैसे नहीं। मैं एक जुमला कह लगूं, चारों के चारों, बड़ा खास जुमला कह रहा हूं। इमाम शाफी ने लिखा, या अहले बैत रसूलुल्लाह हुब्बुकुम फर्ज़ुम मिनल्लाह फिल कुरान अनज़लहु कफाकुम मिन अज़ीमिल क़द्र अन्नकुम मन लम युसल्ली अलैकुम ला सलाता लहु। इमाम इब्ने हजर मक्की की सवाय के मुर्का उठाओ, सफा नंबर 53 पे ये रवायत मौजूद है। दीवाने शाफी जो सऊदी अरब की छपी हुई किताब है, सफा नंबर 11 पे आपकी ये रुबाई मौजूद है। आपने लिखा है हजूर की अहले बैत, अल्लाह ने आपकी मवद्दत को कुरान में कंपल्सरी कर दिया, फर्ज कर दिया, वाजिब कर दिया। आपकी अजमत के लिए इतना ही काफी है, अगर कोई नमाज पढ़े आप पर दुरूद ना पढ़े, अल्लाह उठा के नमाज उसके मुंह पे मार देता है। जब इमाम शाफी ने ये लिखा ना, तो जो मुफ्त से मुफ्ती नहीं होते, उन्होंने अपनी फतवों की तोपों का मुंह इमाम शाफी की तरफ फेर दिया। लो जी शाफी भी हिल गया, हो गया शिया, गुमराह हो गया। आपने फिर जवाब दिया, इन कान अरिफदन हुब्बु अहले बैत मुहम्मदिन फल यशद सकलान इन्नी राफिद। आपने लिखा लोगों, अगर अली की मोहब्बत से, पाक जहरा की तजीम से, हजूर की अहले बैत की मोहब्बत से बंदा हो जाता है शिया, तो दोनों जहां सुन ले जिन्नो इंस, किसी मां ने शाफी से बड़ा राफजी पैदा ही नहीं किया। मैं पूछता हूं ये अकीदा रख के हजरत जी बता, इमाम शाफी वो सुन्नी रहे कि वो भी शिया हो गए? इमाम मालिक को कोड़े लगाए गए अहले बैत की मोहब्बत की वजह से, वो सुन्नी रहे? इमाम अहमद बिन हम्बल, ये इमाम अहमद बिन हम्बल पता है सुन्नियत में क्या स्टेटस रखते हैं? हमारे यहां इमाम बुखारी को और इमाम मुस्लिम को कहते हैं शेख हैं, यानी हमारे अहले सुन्नत में जितने भी मुहद्दिसीन हैं उनमें सबसे सीनियर कहा जाता है इमाम बुखारी को और मुस्लिम को, शेख हैं। तो जो शेख हैं के शेख है ना, वो है इमाम अहमद बिन हम्बल। इनकी एक और मैं आपको निस्बत बताता हूं, हमारे हैं अहले सुन्नत में तसव्वुफ की तरीकत की बहुत बड़ी शख्सियत है हजूर गौस पाक शेख अब्दुल कादर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनके जो फिक्र के इमाम है ना, वो है इमाम अहमद बिन हम्बल। अगर मैं सुन्नियत की अमारत से
امام احمد بن حنبل کو نکال دوں نا ساری سنیت کی امارت زمین بوس ہو جائے گی. سنیت گئی. حضرات امام احمد بن حنبل علی کے چوتھے نمبر والے نہیں تھے, علی کے پہلے نمبر والے تھے. امام احمد بن حنبل کہتے تھے علی کو صحابہ سے قیاس کرنا ہی گمراہی ہے. وہ کہتے تھے علی کا لیول اتنا بلند ہے, علی نفس رسول ہے, دم رسول ہے, نور رسول ہے, لحم رسول ہے, علی کو صحابہ سے کمپیئر کرنا جہالت ہے, گمراہی ہے. کہتے صحابہ کو آپس میں کمپیئر کرو. میں ایک بات پوچھتا ہوں, یہ عقیدہ رکھ کے امام احمد بن حنبل سنی رہے کہ وہ بھی شیعہ ہو گئے؟ چلو یار داتا گنج بخش علی حجویری وہ پکے سنی نے نا, وہ بولو یار کی ہو گیا جی. میں ان سے پوچھتا ہوں پکے سنی, پڑھے ان کی کشف المجوب. وہ لکھتے ہیں کہ دنیا میں ولی وہ بنتا ہے جس کی ولایت کی اپلیکیشن پہ مہر مولا علی کی لگتی ہے. ہوئے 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 ہوئے. بتا وہ رہا سنی. یہ شہنشاہ جمیر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری تو پکے سنی ہے نا. بولیں یار سنی اس پہ پروگرام نہیں کرتے. پڑھو کیا لکھتے ہیں. کہتے شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دی است حسین, دی بنا است حسین. وہ گالی مک گئی یار. وہ کہتے سارے کا سارا دین ہی حسین ابن علی. وہ کہتے دین کی بنیاد حسین ابن علی. وہ کہتے دین کو بچانے والے, دین کو پناہ دینے والے, شیلٹر فراہم کرنے والے حسین ابن علی. کوئی شیعہ ہو, کوئی سنی ہو, کوئی دیوبند ہو, کوئی اہل حدیث ہو, کوئی پروفیسر ہو, کوئی ٹیچر ہو, کوئی علامہ ہو, کوئی فاما ہو, کوئی مفتی ہو, جب تک اقبال کے شعر نہ پڑھے اس کی تقریریں پوری نہیں ہوتی. پتہ نہیں یہ شعر کیوں نظر نہیں آتا, یہاں آ کے کیوں آنکھوں میں سفید موتیا اتر آتا ہے. اقبال نے موٹا کر کے لکھا ہے پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال, پوچھتے کیا ہو مذہب اقبال, یہ گناہگار بودرا بھی ہے. اب ایک جملہ جو سادات بیٹھے ہوئے ہیں ادھر ان کے قدم چوم کے ایک جملہ کہتا ہوں. حضرت صاحب اگر اہل بیت کی محبت کی وجہ سے بندہ ہو جاتا ہے شیعہ تو پھر مجھے کوئی ایک امام سنی دکھا دو. اور کوئی امام بنا اس گھر سے, کوئی ولی بنا اس گھر سے, کوئی غوث بنا اس گھر سے, کوئی کتب بنا اس گھر سے, کوئی ابدال بنا اس گھر سے, کوئی صوفی بنا اس گھر سے, کوئی ولی بنا اس گھر سے, کوئی غوث بنا اس گھر سے, کوئی مفسر بنا اس گھر سے, کوئی محدث بنا اس گھر سے, کوئی مجدد بنا اس گھر سے, صداقت ملی اس گھر سے, عدالت ملی اس گھر سے, طاقت ملی اس گھر سے, قوت ملی اس گھر سے, شرافت ملی اس گھر سے, طاقت ملی اس گھر سے, فصاحت ملی اس گھر سے, بلاغت ملی اس گھر سے, نفاست ملی اس گھر سے, طہارت ملی اس گھر سے, ہدایت ملی اس گھر سے, ولایت ملی اس گھر سے, نبوت ملی اس گھر سے, رسالت ملی اس گھر سے, امامت ملی اس گھر سے, خلافت ملی اس گھر سے, کرامت ملی اس گھر سے, عبادت ملی اس گھر سے, زہد ملے اس گھر سے, ورا ملی اس گھر سے, یکتا ملی اس گھر سے, بیداری ملی اس گھر سے, شعور ملے اس گھر سے, دستور ملے اس گھر سے, قانون ملے اس گھر سے, فنون ملے اس گھر سے, علم ملا اس گھر سے, حلم ملا اس گھر سے, دستور ملے اس گھر سے, اخلاق ملے اس گھر سے, گفتار ملی اس گھر سے, نماز ملی اس گھر سے, روزہ ملا اس گھر سے, حج ملے اس گھر سے, عمرے ملے اس گھر سے, دین ملا اس گھر سے, اسلام ملا اس گھر سے, قرآن ملا اس گھر سے, اذان ملی اس گھر سے, اللہ کی عزت کی قسم وہ خدا بھی ملا تو پاک زہرا کے گھر سے. سارا کچھ تو وہ سارا کچھ تو اس گھر سے ملا ہے. اس گھر کو اٹھا کے اگر شیعت کے کھاتے میں ڈال دو گے سنیو تو پیچھے بچے گا کیا ٹھینگا؟ اگر اہل بیت نکل جائے اللہ کی عزت کی قسم نہ نماز بچتی ہے, نہ روزہ بچتا ہے, نہ حج بچتے ہیں, نہ زہد, نہ ورا, نہ تقویٰ, نہ طہارت, نہ یکتا, نہ بیداری, نہ قیام, نہ رکوع, نہ سجود, نہ توحید, نہ رسالت.
कुछ नहीं बचता। अगर तेरी नमाज में अली नहीं ना ते एमे टकरियां नमाज कोई नहीं। अगर तेरे रोजे में अली नहीं एमे भूखी कटिया रोजा कोई नहीं। अगर तेरे हज में अली नहीं तेरे नसीब के चक्कर है तवाफ नहीं। हर इबादत नफा मंद तब बनती है जब उनमें अली की हुब दाखिल होती है। मैं मिसाल के जरिए समझाता हूं आपको, मिसाल के जरिए समझाता हूं। अल्लाह की सुन्नत है, आप कह दें अल्लाह की सुन्नत है, मिसाल के जरिए बात समझाना। अल्लाह कुरान में कहता है मैं अपने बंदों को जब समझाना चाहता हूं ना तो उनको मच्छर की मिसाल भी देनी पड़े तो मैं दे के समझाता हूं। ओए दीन लो दीन के वारसों से। अच्छा हम इधर आ रहे थे, शायद ये भाई बैठे हुए हैं, हमने इनसे रास्ता पूछा, इनसे रास्ता पूछा कि यार उधर माड़ी जाना है रास्ता बता दे जगह कौन सी है। भाई साहब से इन्होंने कहा चौक में जाए राइट हूं। अच्छा मैं इनसे रास्ता फर्ज करे पूछ रहा हूं, पीछे से एक और जाकर साहब आ जाए तकी भाई, वो मुझे आके अलामा साहब ये जहां मजलिस हो रही है माड़ी लक वो कहां जाना है। तो मैं कहूं मैं तो आप ही पूछना पे होए ओ भैया ओए दीन लो दीन के वारसों से, पूछने वालों से ना लो। अल्लाह की सुन्नत है मिसाल के जरिए बात समझाना। रमजान चल रहा है, चलो जब अफतारी का वक्त आ जाएगा आप पानी पियेंगे तो पानी जमीन पे जो फेंका वहां से पियेंगे, कैसे पियेंगे? वाह जी वाह बाबा जी, अल्लाह तुहानू सलामत रखे। बाबा जी कह रहे हैं गिलास में डाल के, पता चला पीने वाली चीज अंदर का पानी है, गिलास कोई नहीं खाता। बोलो यार, अगर गलत कहूं तो कह दे गलत कह रहे हैं। पीने वाली अंदर का दूध है, मशरूब है या पानी है, तो फिर गिलास क्या है? बर्तन। ओ यारो जरफ है गिलास, चावल खाएंगे आप प्लेट में डाल के, खाने वाली चीज अंदर की बिरयानी चावल के प्लेट, तो प्लेट का काम क्या है? ओ यारो बर्तन है, आप सालन लेते हैं बोल में लेते हैं या डोंगे से लेते हैं, खाने वाली चीज सालन है कि डोंगा? बोले आप केला खाते ऊपर से छिलका उतार के अंदर से गूदा खाते, अखरोट खाते बादाम खाते ऊपर से छिलका उतार के अंदर से मगज खाते। आओ जरा मेरी तरफ, किसी को मसला हो अल्लाह की इज्जत की कसम इधर ही ऐ कोड़ा ते ऐ मैदान, ये आपके सामने मैदान वाला बैठा है कमरे वाला नहीं। मरने से पहले है मुसलमान इस बात पे कर ले गौर, कमरे की फिजा और है मैदान की फिजा और। ओ हम हैदरी है, हम हैदरी ललकार वाले, अगर जुरत है तो गोली ना चला फतवे ना लगा। हा तू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, कुरान पढ़। अल्लाह कहता है सच्चे हो दलील लेके आओ। ओ भाई लड़ता है ही वो जो बेदलील आओ, वो चेक करके देख लो, पढ़ो जरा कुतबे हदीस कुतबे तारीख पढ़ के देखे, पढ़ा लिखा मजमा है खोले जरा पता करें। ए जिन्ने भी लड़े देना सारे बेदलीले सन, जहां दलील खत्म हो जाए वहां लड़ाई है। वहां बोलो यार, वहां लड़ाई होती बात दलील से करो। किसी को मसला हो अंबार लगा दूंगा कुरान हदीस के। आ मेरी तरफ, नमाज रोजा हज जकात क्याम रुकू सजूद, ये हैं बर्तन, ये बर्तन है, इनके अंदर मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत रख के खुदा की बारगाह में पेश की जाती है। मौलवी जी गिलास हो पानी ना हो, गिलास हो मशरूब ना हो दूध ना हो, खाली गिलास किसी काम का नहीं, प्लेट हो चावल ना हो खाली प्लेट किसी काम की नहीं, और डोंगा हो सालन ना हो खाली डोंगा किसी काम का नहीं। मौलवी जी नमाज हो अली की मोहब्बत ना हो, रोजा हो अहले बैत की तजीम ना हो, हज हो अहले बैत ना हो, अगर इन अमाल से इन इबादात से इन अफाल से अहले बैत निकल जाए तो ये खाली बर्तन बन जाते हैं, और खाली भांडे किसे काम दे नहीं होते।
हो सकता है। सुने सुने, हो सकता है कोई बंदा कह दे हजरत साहब का अपना जौक था, कोई बंदा कह दे हजरत साहब का अपना जौक था, इतनी बड़ी बात कर दी, मैं नहीं मानता। तू कैसे नहीं मानेगा? मैं मना के जाऊंगा या तुझे मुनकर मुस्तफा करके जाऊंगा या तुझे हक पहुंचा के जाऊंगा, मनवा के जाऊंगा। एक ही काम करेगा, या मुनकर बनेगा या मोमन बनेगा। ये जो हमारा मुआशरा, जो हमारी सोसाइटी है, ये हमारी मुआशरे सोसाइटी का एक दस्तूर क्या है, अगर कोई बंदा फजर के वक्त मर जाए ना, तो हम कहते हैं बंदा बहुत नेक था, फजर के वक्त मरा है, ठीक है। अगर कोई जुमे के दिन मर जाए, हम कहते हैं बंदा बहुत नेक था, वो जुमे के दिन मरा ही। अगर कोई माहे रमजान में मर जाए, हमारी माए बहने बेटियां बाजिया कहती हैं ए बंदा पक्का जनती, वो रहमतों वाले महीने से मरे है। ठीक कह रहा हूं, मैंने हदीसे मुस्तफ़ा पढ़नी है, इमाम हाकिम के अल मुस्तदरक जिल्द नंबर 3 सवा नंबर 676 बेरूत लबनान की छपी हुई किताब अहले सुन्नत के सर कताल, अहले सुन्नत की 50 किताबों में ये रवायत, ये मेरे मोबाइल में पढ़ी है। मैंने ये भी नहीं कहना, घर जाके देख लेना, ए घोड़ा ते मैदान, ओए अली वाले घर जाके फैसले नहीं करते। मैदान च मैंने हदीस सुनानी है, फैसला आपने करना है। मैं हदीस सुनाने लगा हूं, मेरे अक्का फरमाते एक बंदा मुकाम इब्राहिम पे खड़ा है, कहां खड़ा है, वत्तखिज़ु मिन मुकाम इब्राहिम मुसल्ला। मुकाम इब्राहिम आपको क्या लगता है, सरगोधा में है बोलो या सियाल शरीफ में है, खाना काबा यार बोलो, यानी मुकाम इब्राहिम जहां इब्राहिम अलैहि सलाम का मुकाम है वहां पढ़ रहे नमाज, कितनी आला जगह है बोलो यार। सिर्फ खड़े ही नहीं, हजूर फरमाते नमाज पढ़ रहे, सिर्फ नमाज भी नहीं पढ़ रहा, हजूर फरमाते रोजे से भी है। ओ यारो तीन ही बातें आ गई, नमाज भी रोजा भी ते हज भी। हजूर फरमाते उधर ही मर गया, किधर मर गया बोलो, मुकाम इब्राहिम पे यार, खाना काबा का गिलाफ चूमते चूमते। चलो किसी का नाम हो गुस्सा ना करना, मिसाल के जरिए बात समझाने लगा हूं। फर्ज करें इसी गांव से या साथ वाले से दो बंदे गए हज करने के लिए, मोहम्मद बशीर और मोहम्मद नजीर, उधर गए ना हज करने यार। अच्छा बड़ी खास बात, वो मुकाम इब्राहिम पे रोदे की हालत में ना नमाज पढ़ रहे थे दोनों, उधर ही मर गए। पीछे ना पाकिस्तान काल आ गई यार, मोहम्मद बशीर और मोहम्मद नजीर वो मुकाम इब्राहिम पे ना रोजे की हालत में नमाज पढ़ते पढ़ते मर गए, पीछे काल आ गई। लो जी मौलवी साहब ने चार चार जुमे पढ़ा देने ने बशीर ते नजीर दी शान ते। वो गलत कह रहा हूं यार बोलो, उसने कहना सुभान अल्लाह क्या मुकाम पाया, अल्लाह के घर में मौत आई, वो यार नमाज पढ़ते आई रोजा की हालत में आई, सुभान अल्लाह जन्नती जन्नती। ये मियार है मेरा और मौलवी साहब का। आओ कुरान का मियार क्या है, मुस्तफा के फरमान का मियार कौन है, हजरत قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من صعد بين ركن والمقام فصلى وصام ثم مات وهو مبغض لأهل بيت محمد دخل النار। मेरे आका फरमाते एक बंदा मुकाम इब्राहिम पे खड़ा है, सिर्फ खड़ा ही नहीं नमाज पढ़ रहा, सिर्फ नमाज भी नहीं पढ़ रहा रोजे से, सुभाना रब्बी अल अज़ीम कहते कहते मर गया, सुभाना रब्बी अल आला कहते कहते मर गया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ते पढ़ते मर गया। लेकिन जब मरने लगा दिल में अली का बुग्ज़ था, ओए होए होए, अली के फजाइल सुन के चेहरे पे रौनक नहीं आती थी, खुशी नहीं आती थी, मुसरत नहीं आती थी, अली का जिक्र सुन के सीना ठंडा नहीं होता था। इधर मरा, फरिश्तों ने उठाया घुमाया जहन्नम में फेंक दिया। ओ यारो मैं हदीस दे रहा हूं आपको यार, मैं सवाल पूछता हूं आपसे, उस बंदे के पास नमाज थी कि नहीं, ओ बोलो यार, रोजा हज नमाज भी थी, रोजा भी हज भी, एक ही चीज नहीं थी ना,
ओए होए ओ यही बात मैं कह रहा हूं कि नमाज काम की, मौलवी साहब ये ना कहें अलामा साहब कह गए नमाज की लोड़ ही कोनी, और मैं कहता हूं नमाज काम की, रोजा काम का, हज काम के, लेकिन नफामंद तब बनते हैं जब इनमें हुब्बे अली आती है। अच्छा ये एक बंदा था, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपने मेरी थकन उतार दी, अल्लाह आपको सलामत रखे, बड़ी खास बात। ये बंदा था, उसके पास नमाज भी थी, रोजा भी, हज भी, यानी इबादत थी। अली की हुब नहीं थी ना तो कोई इबादत नफामंद हुई? यानी अली की हुब निकल गई तो रह गए ना छिलके? यारो अली की हुब निकल गई तो रह गए ना खाली बर्तन? बोलो यार। अब इस बंदे को याद रखिएगा। अब दूसरा बंदा पेश करता हूं, अहले सुन्नत की 70 किताबों में यह हदीस मौजूद है, मेरे और आपके प्यारे हदीस से मुतवातिरा भी, हदीस से मशहूरा भी, कोई माई का लाल इस हदीस को ज़ईफ नहीं कह सकता, आला दर्जे की सिका ऑथेंटिक हदीस। मेरे आका फरमाते हैं एक बंदा अपने घर में अपने बिस्तर पे पड़ा पड़ा मर गया, और मकाम इब्राहिम पे नहीं यार, इमाम बारगाह में भी नहीं, ओ यार शिया सुन्नी की मस्जिद में भी नहीं, दरबार शरीफ में भी नहीं, और मदीना पाक भी नहीं यार, अपने घर में सरगोदा माड़ी खुर्द रूटीन में मर गया, बीमारी से मर गया, ठीक है एक्सीडेंट से मर गया। ते हुजूर मत जब मरने लगा, दिल में भी अली था, जुबान पे भी अली था, काला रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम अला वमन माता अला हुब्बे आले मुहम्मदन माता शहीदा। मेरे आका फरमाते बस अली अली करता मर गया, इधर मरा फरिश्तों ने उठाया शहीदों की संग में खड़ा कर दिया। यारो बड़ी अजीब बात नहीं यारो, ना उसने वेपन उठाए ना हथियार उठाए। ओए आप शहीनों के शहर में रहते हैं, ओए शहीन बन के सुनो यार, ना उसने हथियार उठाए ना वेपन उठाए ना अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने के लिए गया, ना अपना खून बहाया ना दूसरे का, अली अली करता मर गया। आका फरमाते शहीद बना, इसके पास अमल नहीं थे, मोहब्बत थी ना। मैं ये नहीं कह रहा कि अमल छोड़ दो, मैं कहता हूं अमल करो लेकिन अमल हो अली वाले, बुगदे अली वाले ना, अली का बुग्ध रख के ना नमाज पढ़ना। इसका मतलब एक जुमला कहने लगा हूं, जुबान को वजू कराओ अली अली करके, मनाफकत को भगाओ अली अली करके, अगर माएं चाहती हैं कि नेक हो बच्चे तुम इनको दूध पिलाओ अली अली करके, अली से बुग्ज भी है और हज की ख्वाहिश भी। वाह हाजियो, अली से बुग्ज भी है और हज की ख्वाहिश भी। इबादतों का भी कोई असूल होता है, तू जाए विलादते अली से इनकार तो कर, मैं देखूं तेरा हज कैसे कबूल होता है। अली ते नबी ने दोवें नूर इको, मुल्ला वंडियां पान दी लोड़ की है, वो सीधा रात छट के बहिश्त वाला रात जहन्नम दे जान दी लोड़ की है, और जेड़ा अली नू कुल्ले ईमान नहीं मनदा रब नू ओदे ईमान दी लोड़ की है। 12 सालां दे पावे तू रख रोजे, मान करी ना यार तराबियां दा, दामन अली दा छड़ के टुरे जेड़ा राब पकड़े है उस खराबियां दा, बाद अली दे पुल नहीं उपार होना। हजरत अबू बकर सिद्दीक रवायत करते हैं, अहले सुन्नत की 70 किताबें, आप कहते हैं क्यामत के रोज मेरे समेत जब सारी उम्मत पुल सिरात पे पहुंचेगी, अल्लाह के अर्श से एक सदा आएगी, एक आवाज आएगी, वाकिफूहुम इन्नहुम मसलून, इनको खड़ा करो,
इनको रोको, जब उनको रोका जाएगा वो कहेंगे हमें क्यों रोका जा रहा है, अल्लाह ने नमाजें कबूल कर ली, अल्लाह ने रोजे कबूल कर लिए, अल्लाह ने हज कबूल कर लिए, अल्लाह ने उम्रे कबूल कर लिए। आवाज आएगी, नमाजें कबूल करवाने वालों, हज कबूल करवाने वालों, उम्रे कबूल करवाने वालों, अभी एक कंपल्सरी सवाल रहता है, अभी एक लाजमी सवाल रहता है, अभी एक हतमी सवाल रहता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक को मानने वालों, उनको मानते हो, उनकी क्यों नहीं मानते? वो कहते हैं पुल सिरात पे उस वक्त तक कोई गुजर नहीं सकेगा जब तक अली और वलीउल्लाह की गवाही नहीं देगा। और बाद अली दे, बाद अली दे, पुल नहीं हो पार होना, बस चलना नहीं हो थे हाजियां दा, ते दामन अली दा पकड़ के टुरे जेड़ा, वारस होई जन्नत दियां चाबियां दा, तुझ में और मुझ में, चलो मैं आपको शामिल करता हूं, जमा करता हूं, तुम में और हम में बस इतना फर्क है मुल्ला, तुम्हारा कुछ कुछ अली है, हमारा मस्जिदो मिंबर ते हक दे नारे अली अली कर दे, दिलकश पुर कैफ नजारे अली अली कर दे, सब दुख दर्द मुसीबत भुल जांदियां ने, ओ जदों दुखां दे मारे अली अली कर दे। जे वेखना ही ते जा खैबर नू वेख, जिदे बूवे छत मीनारे अली अली कर दे, ओ तेनू नजर ना आवे ते दस मैं की करा, ओ तेनू नजर ना आवे ते दस मैं की करा। बदर ओहद खंदक हुनैन ते खैबर दे अखाड़े अली अली कर दे, एवें अपनी अकल नाल ना परख मुकामे अली। जरा गौर कर कुरान दे पारे अली अली कर दे, हर घर विच अली अली दियां सदावां ने, हर एक पड़े जान वाले शुमारे अली अली कर दे। ओ एक कल्ला यासिन कादरी नहीं अली अली करदा, एक कल्ला कादरी नहीं अली अली करदा, ए मुलक सारे दे सारे मेरी अपनी रुबाई है। एक एक मिसरे में मैंने एक एक हदीस परोई है, कोई जन्नत कोई जहन्नम में मुकीम होगा, कोई जन्नत कोई जहन्नम में आपकी नजर करता हूं मुकीम होगा, जिस दिन आमाल का अजर तकसीम होगा। कोई जन्नत कोई जहन्नम में मुकीम होगा, जिस दिन आमाल का अजर तकसीम होगा, वो जिसके बुग्ज में जिंदगी गुजारी तूने, वो जिसके बुग्ज में जिंदगी गुजारी तूने, रोजे माशर वो अली ही सिराते मुस्तकीम होगा। जुबान को वुजू कराओ अली अली करके, मुनाफ़िकत को भगाओ अली अली करके। अगर माएं चाहती हैं कि नेक हों बच्चे, तुम उनको दूध पिलाओ। मैं अली अली सुबह शाम करता हूँ, हर रंजो गम को नाकाम करता हूँ, करके विरदे अली मैं शामो सहर, माँ तेरी तहारत को सलाम करता हूँ। जरा दरूदे पाक पढ़े। लो जी अब मैं मौजू शुरू करने लगा, करें मौजू शुरू। ओ यारो ये था या रसूल अल्लाह, ये एक मुकदमा था, मुकदमा यानी ये समझा रहा था अल्लाह के बंदो ये है सुन्नियत। आपने सुन्नियत का बारे में कोई राय कायम करनी हो ना, आपने शिया भाइयों को कह रहा हूं, तो किसी सुन्नी को देख के ना कीजिएगा, सुन्नियत को पढ़िएगा। अब सुन्नियों को कहता हूं, अगर शियत के बारे में राय कायम करनी है तो किसी शिया को देख के ना कीजिएगा, शियत को पढ़िएगा। जब आप सुन्नियत को पढ़ेंगे, जब आप शियत को पढ़ेंगे, एक बात जरूर समझ आएगी कि मसला ना सुन्नियत में, खराबी ना शियत में, फतूर मौलवी की नियत में।
और जो आपको लख्त लख्त करता है यार, जो आपको टुकड़े टुकड़े करता है, जो इस्लाम के दो अजीब बाजू हैं शिया और सुन्नी, इनको दस्तो गिरेबां करना चाहता है, वो आपको लड़वाना चाहता है। मैं उनको पैगाम देना चाहता हूं, ऐसे लोग जो भाई को भाई से लड़वाते हैं, जो शिया सुन्नी फसादात करवाना चाहते हैं, ऐसे लोग कुरान के भी मुनकर, रसूल के भी मुनकर, अहले बैत के भी मुनकर, सियाबा के भी मुनकर, पाकिस्तान के दुश्मन। मैं पाकिस्तान के अदारों को, पाकिस्तान की अदलिया को, पाकिस्तान की हुकूमत को यह मैसेज देना चाहता हूं, हुसैनी तो होते ही पूरा मन है। ओए हुसैनी उसे कहते हैं जो अपना सीना आगे करता है, हाथ भी हुसैनी का, सीना भी हुसैनी का। हुसैनी तो होता ही पूरा मन है, हम तो बड़े पूरा मन है, हम तो अहले बैत की मोहब्बत को उजागर करने वाले हैं, हम तो अहले बैत तहार की मोहब्बत को कन्वे करने वाले हैं, डिलीवर करने वाले हैं। पहचानो कौन है कुरान का दुश्मन, पहचानो कौन है रसूल का दुश्मन, पहचानो कौन अहले बैत का दुश्मन, कौन है मुल्क पाकिस्तान का दुश्मन। मैं एक बात करता हूं, जो लोग नफरत का सौदा बेचते, जो कहते शिया के जनाजे में नहीं जाना, निकाह टूट जाएगा, शरिया के पास जाके उनके गम में शरीक नहीं होना, शिया के हाथ से खाना नहीं खाना, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, अगर मगर इफ बट, मैं एक जुमला कहता हूं, जिनको इतनी तकलीफ है ना शिया भाइयों से, अगर बाप के हो ना तो मुल्क पाकिस्तान छोड़ जाओ। ओए होए मौलवी जी, ये मुल्क पाकिस्तान तेरे प्यो ने नहीं बनाया, जब मुल्क पाकिस्तान बनाना था तो लीडर एक शिया था। ओए होए बोलो यार, लीडर शिया, एक शिया लीडर के अंदर, इसकी मैयत में, संगत में, रफाकत में, इसके पीछे अहले सुन्नत भी आए, देवबंद भी आए, आलदीस भी आए, बड़े बड़े पीर भी आए, एक शिया को कायद मान के, लीडर मान के सारे पीछे खड़े हुए, जमा हुए, इत्तेहाद हुआ, इत्तेफाक हुआ, यानी इनफरादियत से निकल के इज्तमाइयत में आके जम हो गए, मैं छोड़ के हम हो गए। जब सारे मिल गए, जमा हो गए, एक को लीडर मान लिया, कायद मान लिया, तो फिर क्या हुआ, अल्लाह ने 14 की बरकत से, 14 के फजल से, 14 के कर्म से, 14 के फैज से 14 अगस्त का पाकिस्तान अदा कर दिया। अच्छा आपने कभी गौर किया है, आपने कभी गौर किया है, इस पे तदब्बुर किया है, ये जो हमारी आजादी की तारीख है 14, ओ यारो ये 14 क्यों, वो 15-16 क्यों नहीं हुई, 14 क्यों, 1857 से तो मुसलमानों ने स्ट्रगल शुरू कर ली थी, ये 14 क्यों। और जवाब देता हूं, ये 14 कोई इत्तेफाकिया नहीं, अल्लाह की पूरी प्लानिंग थी, अल्लाह जानता था 14 के मानने वाला लीडर है, लीडर भी हुसैनी, ख्वाब देखने वाला भी हुसैनी। ओए होए होए होए, अल्लाह ने कहा कि दो तबकात होंगे इस मुल्क में बिलखसूस, एक वो तबका जो 14 को अल्लाह मानेगा, मुनज़्ज़ा, मुसफ़ा, मुजल्ला, पाक, साफ, ताहिर, मुताहिर, मासूम मानने वाला, दूसरा तबका सारे इक्को जे वाला, जो 14 को मासूम मानने वाला होगा उनको तो 14 के अदद से भी मोहब्बत होगी, वो तो लाखों रुपया खर्च कर देंगे कि गाड़ी का नंबर 14 मिल जाए, वो तो हजारों रुपया खर्च करेंगे कि मोबाइल नंबर में 5 12 14 72 आ जाए। 14 के मानने वाले तो 14 के अदल से भी मोहब्बत करेंगे, लेकिन मुनकरों पे ऐसा केटू पहाड़ गिराया अल्लाह ने, ऐसा इलाज किया है, मुनकर भी कहेंगे और यार कल 14 है, परसों 14 है, बच्चों को पैसे देंगे, नया लिबास सिलवाएंगे, उनको
غازی عباس کا علم تو اٹھانا شاید نصیب نہ ہو. مجھے تکلیف ہو رہی ہے, ربانی صاحب کدھر ہیں؟ مجھے تکلیف ہو رہی ہے, آگے علم نہیں, علم کے بغیر کوئی مجلس نہ کروایا کرو, علم ادھر ہونا چاہیے. اے شیعہ دا علم نہیں جے, اس کے اوپر میں نے پوری کتاب لکھی ہے, بلکہ ایک میرا لیکچر ہے. میں روزے کی حالت میں بیٹھا ہوں, ہزاروں لوگ جنہوں نے مجھے کال کی ہے, کٹر سنی دیوبند, انہوں نے کہا ہے واللہ باللہ تعالی علامہ صاحب ہم نے آپ کا لیکچر سن کے اپنے گھروں پہ علم لگائے ہیں. وہاں ایسے ایسے کتابیں کھول کھول کے میں نے دکھائی ہیں, بخاری سے لے کے مسلم تک, مسلم سے لے کے ترمذی تک, ترمذی سے لے کے امام حاکم کی مستدرک تک ایسے دکھائی ہے کہ شیعہ کا علم نہیں. یا دنیا کا مجھے کوئی شیعہ دکھا دو جس کا دعویٰ ہو کہ ہمارا علم ہے, بولو. ان کو غازی عباس کا علم تو اٹھانا شاید نصیب نہ ہو, ایک شیعہ کی تصویر والا پاکستانی علم وہ بھی اٹھائیں گے, گھروں میں لگائیں گے, دفاتر پہ سجائیں گے, وہ گاڑیوں میں لگائیں گے. منکر بھی چودہ چودہ کہہ کے چودہ کا جشن منائیں گے. ہائے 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 ہائے, یہ ہے جی جی. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت, اللہ آپ کو سلامت رکھے. بس میں نے وہ وقت زیادہ لگانا نہیں چاہتا, وہاں میں نے کھول کھول کے دکھایا تھا کہ یہ اسلام کا علم ہے, یہ علم علی اور علی کی اولاد کو گفٹ میں نہیں ملا, تحفے میں نہیں مل گیا, انہوں نے ہاتھوں پہ بچے قربان کروائے علم کی خاطر. ایک علی علیہ السلام کا شہزادہ بتاؤ جو میدان میں علم چھوڑ کے آیا ہو, ایسے میں دکھاتا ہوں جو علم پھینک کے آئے تھے. تو علم پھر جس نے قدر کی ہے اسی کے نام منسوب ہوگا نا. اس ملک کے پاکستان میں بڑے بڑے آئے تھے علم کو اتروانے والے, میرے والد صاحب نے مجھے بتایا, اللہ ان کو جنت میں اللہ مقام عطا کرے اور ضرور کرے گا, ان کا بیٹا اس گھر کی نوکری کرتا ہے. انہوں نے مجھے بتایا تھا, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, ایک لانتی بہت بڑا طاقتور عامر کہتے تھے میری آنکھوں سے میں نے دیکھا تھا علم لگا تھا, کہتے ہیں نیچے اتارو. وہ جس نے علم اتروایا تھا نا خود اتر گیا, ہواؤں میں اڑ گیا. غازی کا علم کل بھی لہراتا تھا, آج بھی لہراتا ہے, قیامت تک لہراتا رہے. اوے اللہ کے بندو, غزوہ خیبر پڑھ کے دیکھو, وہ صحابہ تو ساری رات دعائیں کرتے رہے تھے علم ہمیں مل جائے. نہیں سمجھ رہے بات یار, حضرت خالد بن ولید سے لے کے حضرت عمر بن خطاب تک, سعد بن ابی وقاص تک, ہر ایک نے دعائیں, حالانکہ حضور نے ان کو باری باری دیا تھا یار, باری باری دیا تھا, لیکن جب مرحب آتا تھا تو واپس آ جاتے تھے. اس سے بڑا ادب کا جملہ میرے پاس نہیں, کتابوں میں یہ نہیں لکھا جو میں کہہ رہا ہوں. جب مرحب آتا تھا تو یہ لشکر واپس تشریف لے آتا تھا, باری باری دیا, 39 روز تک دیتے رہے. ایک بات کرتا ہوں, ایک بات کرنے لگا ہوں, جب 39 دن گزر گئے, 39 دن حضور فرمایا بس بھائی کل علم مرد کو دوں گا. چلو میں بس ختم کرتا ہوں, یہ قبلہ نے بات چھیڑ دیا ہے, میں اسی پہ نا میں اسی نقطے پہ بات ختم کروں گا. میں نے خطاب نہیں کیا, میں نے سورہ انفال کی آیت نمبر 62 پڑھی تھی. اللہ نے قرآن میں کہا کہ اے نبی میں بھی تیرا مددگار ہوں, کچھ مومن بھی تیرے مددگار ہیں. میں نے اس قرآن اور حدیث سے کھول کھول کے دکھانا تھا کہ نبی کے مددگار کو علی کہتے ہیں, نبی کے مددگار کو ابو طالب کہتے ہیں, نبی کے مددگار کو خدیجۃ الکبریٰ کہتے ہیں, نبی کے مددگار کو فاطمہ بتول کہتے ہیں, نبی کے مددگار کو حسنین کریم کہتے ہیں. یہ پھر صحیح مجھ پہ کر ذرا, اسی نقطے پہ آپ سے اجازت. جب 39 دن گزر گئے حضور میں با سوائی روز کھانا کھاتے ہو, یا 39 دن کوئی بھوکا رہ سکتا ہے؟ کھانے نہیں ادھر کھاتے تھے, اونٹ ذبح ہوتے تھے ہر روز, روز جاتے ہو روز آتے ہو کرتے کچھ نہیں, بس بخاری پڑھ رہا ہوں, کل علم مرد کو, اس مرد کے ہاتھ پہ اللہ فتح دے گا.
और उसकी पहचान क्या है, वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता है, अल्लाह अल्लाह का रसूल उससे मोहब्बत करते, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का मुहिब भी है महबूब भी है। लो जी जरा मेरी तरफ आओ, जब हजूर ने ये ऐलान किया ना, मैं ऐसे खोल के दिखाऊंगा, हजरत उमर बिन खताब, साद बिन वकास, अबू बकर सदीक, सारे जिनको पहले भी इल्म दिया जा चुका था, किसी की तनकीस नहीं कर रहा। मौलवी साहब कह गुस्ताखी हो गई, न जाने कौन मार दे काफर कह के, शहर का शहर ही मुसलमान बना फिरता। मैं गुस्ताखी नहीं कर रहा, हकायक बयान कर रहा हूं। उनको पहले इल्म मिला था कि नहीं? वो कहते जब हजूर ने फरमाया कल इल्म मर्द को दूंगा, कहते सारी रात हम सोए नहीं, या अल्लाह कल इल्म मुझे मिल जाए। हजरत उमर कहते मेरी जिंदगी भर की नेकियां मौला ले ले, कल वाला इल्म मुझे मिल जाए। साद बिन वकास कहते सारी नेकियां चली जाए, कल वाला मुझे मिल जाए। मौलवी जी ओए सहाबा तो इल्म मांग रहे, तू कहता है शिया का। चलो एक नुक्ता और देता हूं, एक नुक्ता और देता हूं आपको, न्यूट्रल हो जाए। अपने सुन्नी भाइयों से कहता हूं, अगर कल वाला इल्म फतह वाला, अगर कल वाला इल्म हजूर हजरत अबू बकर सदीक को दे देते, हजरत उमर बिन खताब को दे देते, हजरत उस्मान बिन अफान को दे देते, खालिद बिन वलीद को दे देते, हर सुन्नी ने अपने घर पे अलम लगाना था कि नहीं? पता चला मौलवी जी तकलीफ तुझे अलम से नहीं, अलम वाले से है। ओ यारो, ओए हम पे क्यों गर्म होता है, ओए हम पे क्यों लड़ता है? ओ मेरे दोस्त है कराची के और पिंडी के, बहुत बड़ा नाम है, उनका नाम नहीं ले रहा, बड़ी दाढ़ी, बड़े मुफ्ती शुफ्ती, वो कहते गलत तो आड़ी ठीक है, आलम साढ़ा ही है, सलाम कहिए, पर शिया ने इसकी शक्ल बदल दी। मैंने कहा क्या हुआ? पंजा लगा दिया। मैंने उसे कहा मुफ्ती जी तू पंजा ना लगा, मैं कह मैं जिम्मेदारी लेना, कोई एक शिया तुझे आके ये नहीं कहेगा कि पंजा क्यों नहीं लगाया। वो लगा तो सही, तू असली लगा ना। ओ यारो शिया ने बढ़ा दू जिया, तू जो असली था ना असली, तू वो घर पे लगा के शिया को कह ए जे असली। ओए होए लगाता है नहीं। अब सहाबा, मैं बड़ी खास बात कर रहा हूं, हजूर ने बुखारी में लफ्ज मौजूद है, मौला अली अलैहि सलाम को बुला के, ये वाकया बड़ा तवील है, मैं तो बस समरी दे रहा हूं, बुला के मौला को इल्म दिया ना, हजूर ने दिया के हज़रत बिलाल ने, बोलो यार, हजूर ने दिया के सलमान ने, हजूर ने दिया के अबू जर ने, हजूर ने दिया के साद ने, हजूर ने। ओ भाई अगर तुझे तकलीफ है ना अली को क्यों, अली को क्यों, अली को क्यों, तो ये तेरी तकलीफ है, ये तेरा मरोड़ अलम लेने वाले पे नहीं, अलम देने वाले पे। हाय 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 हाय, अब लाल, अब लगा नारा, गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है। लगा, एक जुमला कहना है मैंने, एक जुमला कहना है मैंने, बड़ा खास जुमला है यारो, गौर करें हजूर के अल्फाज पे, गौर तो करें, कल अलम मर्द को दूंगा। या रसूल अल्लाह, हम सरगोधा की जमीन पे बैठ के, हमारा ईमान है, आप सुन रहे हैं, हम सारे आपकी आल के नौकर हाथ जोड़ के आपसे एक सवाल करते हैं, आपने फरमाया कल अलम मर्द को दूंगा, वो 39 दिन तक जिनको अलम दे के आप भेजते रहे वो भी तो मर्द ही थे। नहीं समझे बात, मैं सादा करता हूं, मैं समझाता हूं, फर्ज करें पहले पहले हजूर अलम दे के भेजते औरतों को, फिर कहते पहले चुके औरतें थी, अब कल मर्द को दूंगा, तो जब पहले भी मर्द ही थे तो हजूर ने यह क्यों फरमाया कि कल मर्द को दूंगा? अगले जुमले में तवज्जो, अगले जुमले में हजूर ने इसका भी जवाब दे दिया कि बाद में मेरी उम्मत परेशान ना हो, कल अलम मर्द को दूंगा, लैसा बिफरार। जो फरार नहीं होता, जो करार होता है। पता चला, एक मर्द की डेफिनेशन, एक मर्द की डेफिनेशन हम करते, हम कहते शायद मर्द वो है जिसकी मूछें बहुत बड़ी है, या मर्द वो है, ये पकड़ो, मर्द वो है जिसका कद, जिसकी हाइट कोई 6-7 फीट है,
या मर्द वो है जब घर में आए तो घर वाले डर जाए, या मर्द वो है जो बीवी को ज्यादा गालियां दे। मेरे आका ने मर्द की डेफिनेशन कर दी। मेरे आका ने फरमाया मर्द वो है जो मैदान में करार हो फरार ना हो। एक और नुक्ता है, एक और नुक्ता है इसमें, अल्लाह करे के समझ में आ जाए ये नुक्ता। मैंने कराची उर्दू स्पीकिंग वाला मजमा वहां ये नुक्ता उनको समझाया था, आई थी समझ निश्तर पार्क की सरजमीन पे। मैं एक नुक्ता समझाने लगा हूं, खास बात तवज्जो। दो ही बातें इस रवायत में, हजूर मते कल अलम मर्द को दूंगा, कल अलम अलम और मर्द, वो दो बातें यार, अलम और मर्द, मर्द और अलम। इसका मतलब अलम का तअल्लुक मर्द के साथ, खासा दी गले हम आगे, अलम का तअल्लुक मर्द के साथ, मर्द का तअल्लुक अलम के साथ, अलम मर्द को दूंगा। हजरत मेरे आका ने फरमाया कल अलम मर्द को दूंगा, कल अलम मर्द को दूंगा, खैबर से लेके कराची की सड़कों तक दुनिया के सारे नाम मर्दों को अलम से भी तकलीफ है और अली से भी तकलीफ है। ओए होए होए होए, ओए सुनियो, ओए अल्लाह दा वास्ता जे लगाओ अलम घरों में। ओ किसी ने गलत बताया, अल्लाह दा वास्ता जे शिया दा नहीं जे, ओए लगाओ अलम घर में। ये गाजी अब्बास का आलम है, ये मौला अली का आलम है, ये मुस्तफा का आलम है, ये इस्लाम का आलम है, लगाओ अलम। और आज ले इनकी पनाह, आज मदद मांग इनसे, कल ना मानेंगे कियामत को घर मान गया। आज मेरे आखिरी लाइनें हैं, मेरी आखिरी लाइनें, फिर कभी सही आखिरी लाइनें, हाथ जोड़ के आपको कहता हूं, मैं मुलक मुलक नगर नगर करिया करिया गांव गांव बस्ती बस्ती ये सदा दे रहा हूं, आज ले इनकी पनाह, आज मदद मांग इनसे, आज अहले बैत की गुलामी का पटा गले में डालना होगा, आज अपनी चाहतों के रुख, अपनी लज्जतों के, अपनी हलावतों के रुख इस मादी दुनिया से काट कर रुख मदीना और नजफ की तरफ मोड़ने होंगे, आज इनकी पनाह लेनी होगी। क़यामत वाले दिन तूने क्या मानना है, क़यामत के रोज जब पाक सईदा की आमद पे नबियों की गर्दनें झुकी रखो, फिर तो बड़े बड़े मान जाएंगे। क़यामत के रोज हजरत अबू बकर सिद्दीक रिवायत करते हैं, जन्नत के मरकजी दरवाजे पे लिखा होगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह अल हसन वल हुसैन सफातुल्लाह फातिमा तो अम्मतुल्लाह। जब ये ऐसी तख्ती देखोगे जन्नत के दरवाजे पे, फिर तो बड़े बड़े मान जाएंगे। जब हौजे कौसर पे जाओगे, जब साकियाने कौसर हजूर की आल देखोगे, फिर तो बड़े बड़े मान जाएंगे। जब क़यामत के रोज मौला अली को सदीक अकबर कह के आवाज दी जाएगी, फरूक आजम कह के बुलाया जाएगा, वसी रसूल कह के सदा दी जाएगी, फिर तो बड़े बड़े मान जाएंगे। आ मेरी तरफ, तुझे बताऊं सुन्नियत, किसी ने तुझे सुन्नियत पढ़ाई नहीं, दिखाई नहीं, सुनाई नहीं, पुजाई नहीं। मेरे आका फरमाते क़यामत के रोज अलम जो अल्लाह मुझे देगा लिवाए हम्द, वो परचम, वो फ्लैग, वो झंडा लिवाए हम्द, अल्लाह की हम्द वाला झंडा मैं अली को अता करूंगा, सारे नबी भी उस अलम के नीचे देखोगे, फिर तो बड़े बड़े मान जाएंगे। जब जन्नत के पत्ते पत्ते पे 14 के असमा देखोगे, फिर तो बड़े बड़े मान जाएंगे। जब जन्नत की कुंडी खटखटाई जाएगी, अंदर से अली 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 की सदाएं आएगी, फिर तो बड़े बड़े मान जाएंगे। उस वक्त का मानना काम नहीं आएगा। आज ले इनकी पनाह, आज मदद मांग इनसे, कल ना मानेंगे क़यामत को घर मान गया। मैं नगर नगर करिया करिया यही पुकार देता हूं, यही आवाज देता हूं, थ्रेट है, गोलियां है, फतवे हैं, हमले हैं, लेकिन मैं उनको पैगाम देना चाहता हूं, तुम अपने थ्रेट से मेरी जुबान को बंद नहीं कर सकते, जिक्र अहले बैत को रोक नहीं सकते। ये जुबान काट दो, जिस्म जा काट दो, मिदहते मुर्तजा की सजा दो मुझे,
ذکر شاہ نجف سے رکوں گا نہیں، چاہے سو بار سولی چڑھا دو مجھے، ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن، آگ روشن کرو اور جلا دو مجھے، جب میرے جسم کی راکھ بن جائے نا ظالموں پھر ہوا میں اڑا دو مجھے، ایک دو دن نہیں صبح محشر تلک جس طرف جس جگہ یہ ہوا جائے گی، یہ علی کے موالی کا وعدہ رہا، یہ علی کے موالی کا وعدہ رہا، یا علی کی صدا آئے گی، نعرہ حیدری حیدری حیدری، سلامت رہو قبلہ، سلامت رہو، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت انداز میں جناب یاسین قادری صاحب ہنن پڑھائے 15 منٹ جڑا مندنی سکندر وہ چتا پیچھے سکندر لگوایا۔